Today we are going to discuss another approximate technique, which is called as Stodola's method. S-T-O-D-O-L-A. Stodola is the name of the mathematician, engineer, scientist who discovered this method, who gave us this approximate technique. So again, the first important feature about this technique is that it is an approximate technique. That means whatever answer you are expecting from this method, it will not be exact. It will only be approximate. And what is the answer that you are expecting from this method? Obviously, as far as the problem of vibration engineering goes, most probably you would be looking for the values of the frequencies or the mode shapes. That is what you are looking for. It will give only the value of the fundamental frequency. For a multi-degree of freedom system, obviously these approximate techniques that we are learning, they are all applicable for multi-degree of freedom systems. And a multi-degree of freedom system will have multiple values of omega n or multiple natural frequencies. Fundamental natural frequency is the lowest natural frequency among all of them. And these approximate techniques, which are the other ones that we have learned till now, the other techniques are Dunkerley's method, then yesterday we learned Rayleigh's method. Today we are going to learn Stodola's method. And finally, there is another one which is called as Holzer's method. So there are four techniques that are specifically mentioned in your syllabus, that these are the approximate techniques of finding fundamental natural frequency of multi-degree of freedom systems. Dunkerley we have discussed, Rayleigh's method we have discussed, Stodola's method we will discuss today, and Holzer's method I will give you a pre-recorded lecture along with the notes. So I had taught the previous batch of students from SKIT. So I have a pre-recorded lecture of Holzer's method. And the important thing in Holzer's method is that although Dunkerley's method and Rayleigh's method and Stodola's method have a definite way of proceeding further down the iterations. See, iterative techniques are Stodola's and Holzer's method. Iterative means, out of these four, Dunkerley's method and Rayleigh's method are based on a single formula. Whereas Stodola's method and Holzer's method are iterative techniques. Iterative technique means you perform one iteration or you follow the steps or procedure of the entire process once, you get an answer. You compare it with a standard value. If you are not satisfied, you perform the entire process once again. Again, you compare your answer with the standard value.
if you are still not satisfied, you keep on repeating the entire process again and again and again until the final answer that you get in some nth iteration is satisfactory and approximately matches with the standard value that you are expecting. Such techniques are called as iterative techniques. So Stodola's method and Holzer's method, both of them are iterative techniques, and you will be performing a certain set of steps again and again and again until you are satisfied with your answer. So we will come to know how Stodola's method works. Now the problem with Holzer's method as an iterative technique is, at the end of each iteration, you are totally blind. And that is not the case with Stodola's method. In Stodola's method, at the end of every iteration, you know exactly what to do. कि मेरे को अब अगली वैल्यू ये लेनी है iteration start करने के लिए. इस तरह का एक situation आता है, अभी पता लग जाएगा आपको. लेकिन Holzer's method में एक iteration खत्म हो जाए और आप answer से satisfied नहीं हो, तो अगली iteration की शुरुआत में आपके हाथ में कोई hint नहीं होता है. You don't have a solid hint with you. आपके पास में सिर्फ एक अंदाजा रहता है. तो आप तुक्का मारते हो कि चलो अब ऐसा करके देखते हैं सेकेंड iteration के लिए. And there is always a possibility that you perform the entire set of steps for the second iteration and actually your answer becomes worse than previous. ये भी possibility रहती है. तो कोई guarantee नहीं है कि आप एक के पीछे एक iteration करते ही चलो और आपका आंसर इंप्रूव होगा, इस बात की कोई गारंटी नहीं है. तो आप अंधेरे में तीर चलाते रहते हो होल्डर्स मेथड. एंड दैट इज व्हाई इट इज ऑलवेज एडवाइजेबल टू परफॉर्म होल्डर्स आइट्रेशंस यूजिंग अ कंप्यूटर. तो होल्डर्स मेथड बहुत यूजर फ्रेंडली मेथड नहीं है एंड इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम. होल्डर्स मेथड का एक आइट्रेशन भी कंप्लीट करने के लिए यू हैव टू मेक अ कंप्लीट टेबल, जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा है. एक टेबल बनानी पड़ती है, उस टेबल की सारी एंट्रीज को फिल करना पड़ता है कैलकुलेशन करके, और एंड में पता लगता है कि आपका आंसर प्रीवियस आइट्रेशन से भी ज्यादा खराब हो गया. सो यू कीप ऑन डूइंग इट एंड यू कीप ऑन शूटिंग एरोज इन द डार्क. तो इसीलिए मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को, सालों सालों से मैं अपने स्टूडेंट्स को यही सजेस्ट करता आया हूँ कि अगर होल्जर्स मेथड का गलती से न्यूमेरिकल अगर आपके आरट्यू के अंदर आ गया, तो आप उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट मत करना. यू ऑलवेज हैव अ चॉइस. होल्जर मेथड का अगर न्यूमेरिकल आता है तो वो 100% है कि इट विल बी ऑफ मैक्सिमम वेटेज. आपके पेपर में जो सबसे मैक्सिमम वेटेज के क्वेश्चन का सेट होता है, सेट सी, उन्हीं में से एक आएगा. तो होल्जर्स मेथड का टेक्निक मैंने अपने लेक्चर में समझा दिया है, बट सिंस आई डू नॉट एक्सपेक्ट यू टू एक्चुअली गो एंड अटेम्प्ट एनी प्रॉब्लम फ्रॉम होल्डर्स मेथड, दैट इज व्हाई आई गिव अ लिटिल लेस इंपॉर्टेंस टू द न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स ऑफ होल्डर्स मेथड. बट एनी वे आई हैव एक्सप्लेन्ड अ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम इन माई रिकॉर्डेड लेक्चर, तो आपको वो समझ में आ जाएगा. मुश्किल नहीं है, आसान है, लेकिन टाइम कंज्यूम है, और टाइम कंज्यूमिंग होने के साथ साथ में आंसर मिलेगा इस बात की गारंटी नहीं है. हो सकता है एक घंटे तक आप होल्डर्स मेथड पे अटके रहे और आपका आंसर कहीं पहुंचे ही नहीं. तो दैट इज अ वर्थलेस एफर्ट. लेकिन होल्डर्स मेथड इंपॉर्टेंट कम है ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा. सो बिकॉज देर इज द थियोरेटिकल पार्ट विच very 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 frequently gets asked in your RTU paper. So Holzer's method से लेकर जो numerical problems आती हैं वो बहुत frequently आती है. और कैसी आती है? Write short notes on Holzer's method, explain the technique of Holzer's method with an example, Holzer's method की salient features क्या हैं, make the iterative table of Holzer's method. इस तरह की तमाम questions frequently पूछी जाती है. तो आपको Holzer's method क्या है, कैसे काम करता है, उसकी टेबल कैसे बनानी है, ये चीज तो एटलीस्ट याद करनी ही है आपको, बिकॉज दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. द ओनली थिंग दैट आई एम वार्निंग यू अगेंस्ट इज कि अगर गलती से आरटीयू में होल्डर्स मेथड पे किसी ने न्यूमेरिकल दे दिया आपको, हालांकि
इफ यू पर्सनली आस्क मी, जो टीचर होल्डर्स मेथड की प्रॉब्लम को समझता है वो कभी भी आरटीयू में होल्डर मेथड का एक न्यूमेरिकल नहीं डालेगा, या फिर एक बहुत सिंपल सा न्यूमेरिकल डालेगा जिसमें कि शर्तिया रूप से एक या दो स्टेप में आंसर आ जाए, ठीक है। तो इसीलिए सजेस्टेड यही है कि न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को अटेम्प्ट ना किया जाए जहां तक पॉसिबल हो। अगर कोई चारा ही नहीं है फिर तो अटेम्प्ट करना ही पड़ेगा, दो आइट्रेशन दिखा दो, उसके बाद तीसरा आइट्रेशन में आप सिर्फ ये लिख दो कि कीप ऑन कंटिन्यूइंग द आइट्रेशंस लाइक दिस एंड इवेंचुअली आवर आंसर विल इंप्रूव एंड गिव अस द वैल्यू ऑफ ओमेगा एन, इतना सा लिख करके भी छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो दिस इज द स्टोरी ऑफ होल्डर्स मेथड। I will not be taking this topic in your live class. I will be giving you, furnishing you with the complete set of notes and a pre-recorded lecture. So it is up to you to find time to have a look at this lecture. और मैंने पहले ही बोल दिया कि मैं live class में नहीं पढ़ा रहा हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं है कि Holzer's method कम important है या इससे questions नहीं आते। आप ये मान के चलो हर साल question आते हैं इससे। Every year you will get questions from Holzer's method. So it is an important topic and you have to study it. ठीक है? Stodola's method पे चलते हैं, which is the topic of interest today. So Stodola's method applicable for multi-degree of freedom. Approximate technique gives only fundamental natural frequency. ठीक है? आगे चलें कि ये टेक्निक काम कैसे करता है। In my notes, I have directly started with an example. ठीक है? क्योंकि अब इसके पीछे बहुत ज़्यादा थ्योरी बता करके ज़रूरत अपन को टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। I will just explain the concept of the iterations of Stodola's method. But the thing is, there are two ways of approaching the iterations. मतलब iterations आप कैसे करते हैं किसी given system की? उसको दो तरीके से टैकल किया जा सकता है। एक तरीका तो है टेबुलर मेथड, बट सिंस वी आर रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम मैं आपको टेबुलर मेथड नहीं सिखाऊंगा, आपको सीखने की भी जरूरत नहीं है, यू फॉरगेट अबाउट द टेबुलर मेथड, ठीक है। मैं आपको सीधे नॉन टेबुलर मेथड सिखाऊंगा, विच इज सफिशियंट फॉर यू गाइज, ठीक है। अब अपन देखते हैं कि नॉन टेबुलर मेथड में कैसे करना है। एक एग्जांपल ले लेते हैं, द एग्जांपल एज यू कैन सी हियर, ठीक है, दिस हैज बीन टेकन फ्रॉम द टेक्स्ट बुक ऑफ जीके ग्रोवर। अनदर थिंग दैट यू नीड टू नो बिफोर यू स्टार्ट द आइट्रेशंस एंड विच इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट salient features is that Stodola's method can only be applied, the most important feature of Stodola's method, only applicable for fixed free type of system. अब मेरे को ये बता दो फिक्स्ड फ्री सिस्टम्स आपको पता है कि नहीं पता है क्या है? डू यू नो व्हाट अ फिक्स्ड फ्री सिस्टम इज? यस सर। एग्जांपल्स ऑफ फिक्स्ड फ्री सिस्टम्स आर लाइक दिस। ये हो गया, या ऊपर से नीचे लटका दो, ये हो गया, रोटरी सिस्टम भी ले सकते हो, एक जगह पे फिक्स कर दो, दीज आर ऑल फिक्स्ड फ्री टाइप ऑफ सिस्टम्स, और इन सारे सिस्टम्स पे स्टोडोलास मेथड लगा सकते हैं। अगर आपने दूसरा एंड फिक्स कर दिया तो इस पे नहीं लगेगा, अगर आपने दोनों एंड्स को फ्री कर दिया तो उस पे भी नहीं लगेगा। तो ये चीज ध्यान रखने की जरूरत है, स्टोडोला मेथड की सबसे बड़ी कमजोरी है कि ये फिक्स्ड फ्री सिस्टम पर ही लगाया जा सकता है,
और किसी भी प्रकार के कन्फिग्रेशन पे लगता ही नहीं है, ठीक है। बाकी के मेथड्स टंकली हो गए, रिलीज हो गए, स्टोडोला, अच्छा रिलीज मेथड फ्री फ्री पे नहीं लगता है, फिक्स्ड फ्री पे लग जाएगा और फिक्स्ड फिक्स्ड पे लग जाएगा, ठीक है। होल्डर्स मेथड किसी पे भी लग जाएगा, स्टोडोला मेथड सिर्फ फिक्स्ड फ्री पे लगेगा, टंकली मेथड किसी पे भी लग जाएगा। तो ऑल द अप्रोक्सीमेट टेक्निक्स हैव देयर ओन रेस्पेक्टिव ड्रॉबैक्स। अच्छा अब अपन आते हैं सीधे एक एग्जाम्पल पे और एक एग्जाम्पल के साथ ही समझ लेते हैं कि स्टोडोलाज मेथड कैसे लगाना है। बहुत आसान मेथड है, बहुत इजी है, और इसको सीखने के बाद आप लोग अपने मन में आई एम प्रिटी श्योर यही सोचोगे यार स्टोडोलाज मेथड से क्वेश्चन आ जाए तो अच्छा रहेगा, क्योंकि ये आसान है और 100% आंसर आता है इसका, दो या तीन आइटरेशन में आंसर आ ही जाता है। तो वॉट यू डू इज द स्टेप्स ऑफ स्टोडोलाज मेथड आर लाइक दिस, ये स्टेप्स आपको यूज करने होते हैं। फर्स्ट स्टेप, अज्यूम अ डिफ्लेक्शन फॉर ईच मास। आपको सिस्टम दिख रहा है, तो आपने यहां पर क्या किया, तीनों मासेस के लिए एक डिफ्लेक्शन अज्यूम कर लिया। लेकिन डिफ्लेक्शन अज्यूम करने का मतलब ये नहीं है कि फर्स्ट वाले मास का x1 ले लो, सेकंड का x2 ले लो, ये एजम्पशन नहीं हुआ। ये तो सिर्फ वेरिएबल सेट किया है आपने। एजम्पशन क्या होता है, एजम्पशन ऐसा होता है, लेट द डिफ्लेक्शन ऑफ द फर्स्ट मास बी वन यूनिट, लेट द डिफ्लेक्शन ऑफ द सेकेंड मास बी वन यूनिट, लेट द डिफ्लेक्शन ऑफ द थर्ड मास बी वन यूनिट, ये हुआ assumption। या फिर कोई दूसरा स्टूडेंट ये कर सकता है कि सर ये वन वन लेना कोई जरूरी है क्या, क्या मैं कोई सा भी एक डिफ्लेक्शन टू नहीं ले सकता क्या, ले लो, कोई रोक टोक नहीं, एब्सोल्यूटली नो प्रॉब्लम। कोई दूसरा बोल सकता है सर ये होल नंबर लेना जरूरी है क्या, क्या मैं 1.7 नहीं ले सकता क्या किसी को, बिल्कुल ले सकते, जो लेना है ले लो, 1.103 ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब लिटरली नो ऑब्जेक्शंस ऑन एनी रियल वैल्यू दैट यू कैन एज्यूम, जो मन में आए रियल वैल्यूज ले लो, नेगेटिव मत लेना, उससे एडिशनल कॉम्प्लिकेशन आ जाएगी। जस्ट अ सजेशन, अदरवाइज नेगेटिव लेने पर भी कोई बहुत बड़ी रोक टोक नहीं है, बट जस्ट टेक पॉजिटिव डिफ्लेक्शन। जब आप अज्यूम कर रहे हो तो सबको एक ही डायरेक्शन में अज्यूम करो, जब आप डिफरेंशियल इक्वेशंस ऑफ मोशन बनाते हो तब भी आप कोई नेगेटिव नहीं लेते, यू टेक ऑल द डिफ्लेक्शंस इन द पॉजिटिव डायरेक्शन। तो इसीलिए आप अननेसेसरी कॉम्प्लिकेशंस मत क्रिएट करो, एंड एज पर द गाइडलाइंस स्टेप नंबर वन जो कहता है अज्यूम अ डिफ्लेक्शन फॉर ईच मास, यू कैन अज्यूम एनी रियल नंबर, बट एज अ मैटर ऑफ कन्वेंशन, अपन ने पिछले क्लास में भी कन्वेंशन को फॉलो करने की बात की थी, जनरली वॉट वी डू इज इनिशियल जो आप डिफ्लेक्शन एज्यूम करते हो दैट इज ऑलवेज एज्यूम्ड एज वन वन एंड वन, ठीक है। तो स्टेप नंबर वन हो गया आपका, फिक्स्ड फ्री सिस्टम एक बार देख लो, पता करो उसमें कितने मासेस हैं, तीन मासेस हैं, तो तीन नेचुरल फ्रीक्वेंसीज होंगी, लेकिन स्टोडोलाज मेथड सिर्फ पहली फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी ही दे पाएगा आपको, और वो भी अप्रोक्सीमेटली, और वो भी तीन चार आइटरेशंस के बाद, ठीक है। अच्छा और ये भी है, स्टोडोलाज मेथड ये प्रॉमिस करता है कि भाई देखो आप अगर तीन आइटरेशन में मामला स्टॉप कर देते हो तो अप्रोक्सीमेशन हल्का रहेगा, और अगर आप आइटरेशंस 7, 8, 9, 10 आइटरेशन तक चले जाते हो तो आपका आंसर इंप्रूव ही होता रहेगा, योर अप्रोक्सीमेशन विल गेट बेटर एंड बेटर। सो इट्स अप टू यू व्हेन टू स्टॉप द आइटरेशन, क्योंकि इनफाइनाइट नंबर ऑफ आइटरेशन पे भी जाकर के एग्जैक्ट वैल्यू तो नहीं आने वाली, ये तो पक्की बात है, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं मिलेगी आपको, ठीक है। तो एग्जैक्ट वैल्यू के पीछे पड़ने से भी कोई बहुत बड़ा फायदा नहीं होने वाला है आपको, सो इट इज अप टू यू कि कब रोकना है iteration। उसका भी मैं गाइडलाइन दे दूंगा कि when it is it convenient for us to stop the iteration। भाई एक iteration हो गया, दो iteration हो गया, कोई बोले सर मेरे लिए तो इतना ही काफी है,
लेकिन मैं कहूंगा कि नहीं, काफी नहीं है, इतना अप्रोक्सीमेशन, आई एम नॉट हैप्पी विद दैट। सो व्हेन डू वी अराइव एट अ कंसेंसस, जब टीचर और स्टूडेंट दोनों राजी हो जाए कि हाँ भाई चार आइटरेशन काफी थे, तो उसका भी एक छोटा सा नियम होता है, वो भी मैं आपको समझा दूंगा कि भाई कब तक आइटरेशन चलाने हैं अपने को। एनीवे, स्टेप नंबर वन आपको समझ में आ गया, यू एज्यूम अ डिफ्लेक्शन ऑफ वन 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 फॉर ईच ऑफ द मासेस ऑफ द सिस्टम, ठीक है। नेक्स्ट, कैलक्यूलेट द एक्चुअल डिफ्लेक्शन ड्यू टू इनर्शिया फोर्सेस। अब ये स्टेप क्या कहता है, ये स्टेप सिर्फ इतना कहता है, इसको ध्यान से सुनना, कि अगर वाइब्रेशन करते दौरान आपने ये अज्यूम करा है कि मेरा पहला मास 1 मीटर से, दूसरा मास 1 मीटर से और तीसरा मास भी 1 मीटर से, तीनों नीचे को चले हैं, तो इसका मतलब एक बात तो साफ होगी कि इसमें कुछ एक्सेलरेशन तो चल रहा है, मोशन है, तभी ये आपने इसको डिस्प्लेसमेंट दिया है। और अगर मोशन दिया है तो इसका मतलब है कि हर मास पे इनर्शिया फोर्स होगी, और वो इनर्शिया फोर्स ही ये डिस्प्लेसमेंट कॉज कर रही है, राइट और रॉन्ग ये बता दो, है ना। अब आप एक काम करो, एक्चुअली इनर्शिया फोर्स की वैल्यू निकालो और उस इनर्शिया फोर्स को लगा करके चेक करो कि क्या एक्चुअली ये डिफ्लेक्शन आते हैं कि नहीं आते हैं, समझ रहे हो। मतलब आपने एक पूरा सर्कल काट के वापस से मुद्दे को पूंछ पकड़ ली, मुद्दे की उल्टा घूम करके, ठीक है। क्या किया आपने, अज्यूम किया कि वाइब्रेशन चल रहा है मेरे सिस्टम का, ठीक है, मेरी फ्रीक्वेंसी है ओमेगा एन नेचुरल, और उस नेचुरल फ्रीक्वेंसी पे वाइब्रेशन चल रहा है, ये माना आपने, और वाइब्रेशन के दौरान मैंने अज्यूम कर लिया कि मेरे तीनों मासेस की डिफ्लेक्शन 111 है फर्स्ट आइटरेशन के लिए। तो अब अगला क्वेश्चन ये आ गया, अच्छा तुमने माना 111 डिफ्लेक्शन, तो इन डिफ्लेक्शंस का कारण कोई ना कोई इनर्शिया फोर्स रही होगी, वो इनर्शिया फोर्स मैं कैलकुलेट कर लेता हूं, और उस इनर्शिया फोर्स को कैलकुलेट करके फिर क्रॉस चेक करता हूं कि क्या डिफ्लेक्शन 111 आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और अगर नहीं आ रहा तो मैं अपना डिफ्लेक्शन चेंज करूंगा और वापस से इनर्शिया फोर्स निकालूंगा और नए डिफ्लेक्शन को फिर क्रॉस वेरीफाई करूंगा, और अगर फिर से मेरा आंसर सेम नहीं आता तो मैं फिर एक नया डिफ्लेक्शन लूंगा, फिर से इनर्शिया फोर्स कैलकुलेट करूंगा और इनर्शिया फोर्स के कारण कितना डिफ्लेक्शन आता है वो चेक करूंगा। अगर मेरा एक्चुअल डिफ्लेक्शन ड्यू टू इनर्शिया फोर्स और अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन सेम नहीं आता तो फिर मैं तीसरा इटरेशन करूंगा। दिस इज द बेसिस ऑफ योर इटरेशन। तो मैं वापस से रिपीट करता हूं, ये इटरेशन जो है ये किस बेसिस पे चल रही है, मतलब आप रिपीटेशन क्यों कर रहे हो, ये देखो दो चीजें चलती हैं, फॉर ईच इटरेशन there is an assumed deflection and there is an actual deflection due to inertia forces। तो हर iteration में पहले तो आप assumed deflection लेते हो, फिर अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन के बेसिस पे एक्चुअल डिफ्लेक्शन ड्यू टू इनर्शिया फोर्सेस कैलकुलेट करते हो, इन दोनों को इक्वल है कि नहीं चेक करते हो। अगर आपका आंसर इक्वल है तब तो आइट्रेशन स्टॉप कर दो, अगर आपका आंसर है कि नहीं मेरा अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन और एक्चुअल डिफ्लेक्शन इक्वल नहीं है तो कंटिन्यू। गो टू नेक्स्ट आइटरेशन, दिस इज हाउ यू कंटिन्यू, ठीक है। बस इतना सा काम करना है आपको,
एक आइट्रेशन स्टार्ट किया, एक डिफ्लेक्शन अज्यूम करो, उस डिफ्लेक्शन के लिए एक्चुअल डिफ्लेक्शन निकालो। एक्चुअल डिफ्लेक्शन और अज्यूम डिफ्लेक्शन अगर अप्रोक्सीमेटली सेम है तब तो आपका काम खत्म हो गया, स्टॉप करो। और अगर सेम नहीं है, बहुत डिफरेंस है, तो वापस से नया इटरेशन स्टार्ट करो और नया इटरेशन में एक नया अज्यूम करो डिफ्लेक्शन। अब उस नए अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन के लिए फिर एक्चुअल डिफ्लेक्शन निकालो, फिर से कंपेयर करो कि बराबर आया कि नहीं आया, और अगर नहीं आया तो आगे चलो, फिर से एक नया अज्यूम करो डिफ्लेक्शन। सो यू कीप ऑन अज्यूमिंग न्यू डिफ्लेक्शन सिनेरियोस। ठीक है, अब अपन देखते हैं कि भाई एज्यूम करना किसी डिफ्लेक्शन को, ये तो बहुत आसान है, कर लिया 1 1 1 1 2 3 3 2 1 कुछ भी कर लो अज्यूम। तो अज्यूम करने में आपको कुछ सिखाने की जरूरत नहीं, सिखाने की जरूरत यह है कि एक्चुअल डिफ्लेक्शन ड्यू टू इनर्शिया फोर्सेस कैसे निकाली जाती है। अब ये देखो, ये मैं समझाता हूं और जैसे ही समझाऊंगा आप लोगों को कोई शक नहीं रह जाएगा कि यार ये चीज तो अपन को आती है। सबसे पहली बात, ये इनर्शिया फोर्स कैसे कैलकुलेट करें। इनर्शिया फोर्स इज गिवन बाय एम एक्स ओमेगा स्क्वायर। अब पहली बात आती है कि यार ये कहां से आ गया। कुछ लोगों को याद होगा हमने फोर्स्ड वाइब्रेशन में स्प्रिंग फोर्स, इनर्शिया फोर्स, डैम्पिंग फोर्स ये सारी चीजें पढ़ी थी, तब भी इनर्शिया फोर्स की वैल्यू एम एक्स ओमेगा स्क्वायर, या फिर अगर आपका वेरिएबल वाई है तो एम वाई ओमेगा स्क्वायर, विच एवर वेरिएबल यू चूज टू टेक। लेकिन एक एम्पलीट्यूड मल्टीप्लाइड बाय मास मल्टीप्लाइड बाय ओमेगा स्क्वायर। ठीक है, तो अगर आप ये पूछें कि भाई अगर मेरा सिस्टम ऐसा दिखता है, इस पे इनर्शिया फोर्स कितनी होगी, इसका मास कितना है 4m, इसका एम्पलीट्यूड कितना लूंगा कैपिटल x1, दिस इज द इनर्शिया फोर्स ऑन फर्स्ट मास। सेकेंड मास पे जरा इनर्शिया फोर्स बताएगा कोई, 2m x2 ओमेगा स्क्वायर, इट इज 2m x2 ओमेगा स्क्वायर। फॉर द थर्ड मास इट इज m x3 ओमेगा स्क्वायर। अब यहां पर x1 x2 x3 आएंगे या y1 y2 y3 आएंगे, ये आपकी चॉइस है। अगर आपने यहां पर इन इन एम्पलीट्यूड्स को x1 x2 x3 के बजाय y1 y2 y3 ले लिया होता तो इनर्शिया फोर्स m y1 ओमेगा स्क्वायर 2m y2 ओमेगा स्क्वायर वगैरह बन जाती, कोई दिक्कत नहीं। बट द थिंग इज लेट अस कॉल दीज इनर्शिया फोर्सेस एज f1 बिकॉज दिस इज द इनर्शिया फोर्स ऑन फर्स्ट मास। Let us call this as F2 because this is the inertia force on the second mass, and let us call this as F3 because this is the inertia force on the third mass. Now, once the inertia forces are known, your iterative step number 2 tells you to calculate the actual deflection due to inertia forces. अब एक्चुअल डिफ्लेक्शंस का सिनारियो देखना, आपको मजे आ जाएंगे, बोलेंगे कि हाँ भाई हो गया, अब तो अब हमें कुछ नहीं सीखना है इसमें, अपन को ऑलरेडी सारी चीजें पता है। एक्चुअल डिफ्लेक्शन कैसे कैलकुलेट करें बेस्ड ऑन इनर्शिया फोर्सेस। एक बार ये भी ध्यान रख लें कि भाई हम कौन से सिस्टम को मन में इमेजिन कर रहे हैं अभी। दिस इज योर सिस्टम, 3 degree ऑफ फ्रीडम सिस्टम विथ 3 मासेस। आपने कहा x1 मेरा अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन है, x2 मेरा अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन है, और x3 मेरा अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन है। ये अज्यूम्ड है, एक्चुअल डिफ्लेक्शन कितना है
let us represent it with x1 dash, x2 dash and x3 dash. अपन बोल रहे हैं कि जो एक्चुअली इनर्शिया फोर्सेस से मैं रिवर्स कैलकुलेशन करके x1, x2, x3 निकालूंगा, उनको मैं x1 dash, x2 dash, x3 dash कह रहा हूं, और ये मेरे एक्चुअल डिफ्लेक्शन. ठीक है, और एक्चुअल डिफ्लेक्शंस कैसे निकलेंगी? आई विल सिंपली से माय x1 dash इज इक्वल टू f1 a11 प्लस f2 a12. कुछ पहचान में आ रही है क्या चीज? तली सिखाता कि नहीं सिखाता ये? Yes, बस इतना सही खेल है इसमें सोडोलास मेथड में. खेल भी नहीं है सर ये. F1, F2, F3 ऑलरेडी आपको बता दिए क्या है. पहले मास का M1 X1 ओमेगा स्क्वायर, दूसरे मास का M2 X2 ओमेगा स्क्वायर, तीसरे मास का M3 X3 ओमेगा स्क्वायर. ठीक है, अब इसमें यह ध्यान देना है जो इनर्शिया फोर्स आपने कैलकुलेट की है उसमें जो x1 x2 x3 मैं यूज कर रहा हूं वो अज्यूम्ड ले रहा हूं कि एक्चुअल ले रहा हूं? देख के बताओ. अज्यूम्ड है. अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन जो आपने ऑलरेडी जिसकी वैल्यू मान ली है वन वन वन, उसको लेकर के आपको f1 f2 f3 बनाने हैं. ठीक है, तो अब ये बताओ कि जब मैं x1 x2 x3 को ऑलरेडी अज्यूम कर चुका हूं और उसको f1 में रख रहा हूं तो इसमें सिर्फ एक ही चीज अननोन रह गई. वो कौन सी चीज अननोन रह गई? ओमेगा, ओमेगा स्क्वायर, जो आपको पता करना है. ठीक है, अब देखो अब इस प्रोसीजर को कैसे करना है इसके लिए अपन सीधे सीधे एक एग्जांपल ले लेते हैं. ये जो एग्जांपल मैं आपको बता रहा था, लेट अस कंटिन्यू विद दिस. ये सारा लिखा पढ़ी मैं हटा देता हूं. लेट अस स्टार्ट फ्रेशली. आप में से कुछ जने प्लीज कैलकुलेटर्स के साथ, आइडियल तो ये है यू शुड ऑल हैव कैलकुलेटर्स एंड एवरीबॉडी शुड पार्टिसिपेट, लेकिन वो तो सिर्फ एक सपना है. लेकिन जो ध्यान दे रहे हैं, जो सीरियस हैं, एटलीस्ट टेक आउट योर कैलकुलेटर्स, टेक अ पेपर और योर रफ बुक एंड योर पेन, और थोड़ा सा पार्टिसिपेट करके मेरे को आंसर बताते रहे साथ साथ में. ठीक है, सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूं, आई विल अज्यूम अ डिफ्लेक्शन. तीन मासेस हैं तो x1 इक्वल टू 1, x2 इक्वल टू 1, x3 इक्वल टू 1. दिस इज हाउ वी स्टार्ट अवर फर्स्ट आइटरेशन ऑलवेज. ठीक है, तो मैं अब यहां पर एक्चुअल न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा हूं एंड दिस इज माय फर्स्ट आइटरेशन. ओके, जैसे ही मैंने अज्यूम कर लिया इमीडिएटली मेरे को f1 की वैल्यू बता दो. लुक एट द फिगर एंड गिव मी द वैल्यू ऑफ f1. 4m ओमेगा स्क्वायर. 4m ओमेगा स्क्वायर. f2 2m ओमेगा स्क्वायर. f3 हो जाएगा m ओमेगा स्क्वायर. ठीक है, नेक्स्ट एक्चुअल डिफ्लेक्शंस कैलकुलेट करो.
obviously x1 double dash would be f1 into a11 plus f2 into a12 plus f3 into a13. X2 dash ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसमें अननोन कोएफिशिएंट्स है ए वन वन ए वन टू ए वन थ्री, नो अननोन कोएफिशिएंट्स। इस सिस्टम की ए मैट्रिक्स कोई जल्दी से बना सकता है क्या? आई टॉट यू अ शॉर्टकट ऑफ कंस्ट्रक्टिंग द फ्लेक्सिबिलिटी मैट्रिक्स इन अ सिंगल शॉट। फिक्स्ड फ्री सिस्टम है और लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, स्प्रिंग मास सिस्टम्स यूज किए गए हैं। क्विकली यू कैन कंस्ट्रक्ट द ए मैट्रिक्स। मैं यहां बना रहा हूं, आप लोग देख के बता देना कि भाई याद आया कि नहीं आया। कोई कैलकुलेशन नहीं कर रहा, मैं शॉर्टकट मेथड यूज कर रहा हूं, याद है मेरे को कैसे बनाना है। आपको एग्जाम में भी सीधे ए मैट्रिक्स ऐसे ही बना देनी है। फर्स्ट मास पे गया, उसके ऊपर की स्प्रिंग को देखी, उल्टा किया और पूरे रो में पूरे कॉलम में सेम वैल्यू पेस्ट कर दिया। अब यहां पर ए टू टू की जगह पे क्या एंट्री आएगी, कोई बता सकता है क्या? एनीबडी? 1/3 a + 1/k। वेरी गुड। यहां क्या आएगा? सेम क्या क्या आएगा? ठीक है, बन गई है मैट्रिक्स। अब तो याद रहेगा, इस तरह की स्प्रिंग मास सिस्टम आ जाए या फिर ऐसा हॉरिजॉन्टल वाला भी आ जाए, इन दोनों की ए मैट्रिक्स ऐसे ही बनानी है। ऐसा वाला सिस्टम भी आ जाए, हाँ बस ये देखना है कि फिक्स्ड फ्री होना चाहिए, उसी के लिए बनेगा। अगर यहां पर आपको मैंने प्रॉब्लम में ट्रिक करने के लिए एक स्प्रिंग लगाकर अगर यहां पर मैंने फिक्स्ड एंड दे दिया और इसको भी एक स्प्रिंग कांस्टेंट दे दिया, लेट अस से 2k कुछ भी दे दिया, ठीक है, तो इस तरीके से नहीं बनेगी। फिर तो आपको एडिशनल मैकेनिक्स लगानी पड़ेगी, इसमें ए वन वन ए वन टू सब अलग से पता करना पड़ेगा, ठीक है। सो दिस टेक्निक एज आई हैव ऑलरेडी कॉशनड यू कैन ओनली बी अप्लाइड if you have a fixed free system and that also with longitudinal displacements. Fixed free system cantilever beam ya agar simply supported beam aa gaye to usme bhi ye nahi banegi. To ek tarah se maan lo ye shortcut sirf
इस तरह की सिस्टम्स के लिए, या तो ऐसा सिस्टम या ऐसा सिस्टम आ जाए तो ही है, और वो फिक्स्ड फ्री भी होना चाहिए। दैट्स इट। एनीवे, अब अपन जल्दी से इसको एक बार यूजफुल फॉर्मेट में ले आते हैं। इसका एक कैलकुलेशन कर लो आप, ये सब बता दो मेरे को कितना है, व्हाट इज 1/3k + 1/k। मेरे ख्याल से 5/3k हो गया, सॉरी 4/3k हो गया, 4/3k। तो दिस इज 4/3k, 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 ये कितना हो गया, 7/3k, 7/3k। ओके, अब अपन को सारे कोएफिशिएंट्स पता है। ये वाला कौन सा कोएफिशिएंट है, a11। ये कौन सा है, a12। ठीक है, तो सारे रेस्पेक्टिव पोजीशंस अपन को पता है। अब अपन इन वैल्यूज को उठा करके अपने रेस्पेक्टिव लोकेशंस पे ला करके एक्चुअल डिफ्लेक्शंस बना लेते हैं। ठीक है, सो नाउ यूजिंग माय a11, this will become 4m omega square multiplied by a11. a11 है मेरा 1/3k, ठीक है, plus 2m omega square multiplied by a12, वो भी 3k है, plus m omega square, सीधे सीधे a11, a12, a13 यूज कर लिए। x2" कैसे बनेगा, x2" के लिए 8, ये वाली रो चाहिए मेरे को, आई नीड दिस रो ऑफ कोएफिशिएंट्स। ठीक है, 1/3k, 4/3k, 4/3k, सो दिस विल बी 4m ओमेगा स्क्वायर। आगे क्या था, 4/3k, यहाँ क्या आएगा बताओ, ये वैल्यू बताओ नेक्स्ट। अगर a22 4/3k है तो क्या आएगा, a10 ओमेगा स्क्वायर बाय 3k। ठीक है, नेक्स्ट बता दो, सही है, यस सर। थर्ड रो पकड़ लेते हैं, 1/3k, 4/3k, 7/3k, फोर बाई थ्री के है तो वापस से 8m ओमेगा स्क्वायर बाय 3k आ जाएगा, और 7/3k है तो 7m ओमेगा स्क्वायर बाय 3k। अब जल्दी से इसका टोटल बताओ कितना आ रहा है, व्हाट इज x1 डैश, तो 7m ओमेगा स्क्वायर अपॉन 3k। ओके, इसका टोटल 16m ओमेगा स्क्वायर बाय 3k। ठीक है, एक्चुअल डिफ्लेक्शन तो ये है। नाउ व्हाट वी डू इज, नॉर्मलाइज द डिफ्लेक्शन। नॉर्मलाइज द डिफ्लेक्शन का मतलब है कि आपके पास में अब डिफ्लेक्शन आ गई हैं,
एक्चुअल डिफ्लेक्शन ऑफ फर्स्ट मास इज 7m ओमेगा स्क्वायर बाय 3 के, एक्चुअल डिफ्लेक्शन ऑफ सेकेंड मास इज 16m ओमेगा स्क्वायर बाय 3 के, थर्ड वाले का ये है। लेकिन मैं इसको जाकर के इससे कैसे कंपेयर करूं? ये तो मेरा एज्यूम्ड डिफ्लेक्शन था, ये तो नंबर्स है, ठीक है, और जो एक्चुअल डिफ्लेक्शंस हैं वो अननोन है, तो कंपेयर कैसे करूंगा? तो कंपेयर करने के लिए हम इसको नॉर्मलाइज करते हैं, एंड नॉर्मलाइजिंग का क्या मतलब होता है, ये है मतलब। नॉर्मलाइज्ड एक्चुअल डिफ्लेक्शन, नॉर्मल करने का मतलब ही मैथमेटिक्स में ये होता है कि एक सेट ऑफ नंबर्स में से किसी भी एक नंबर को वन कर दो तो बाकी के कितने होंगे ये पता करना। नॉर्मल मोड ऑफ वाइब्रेशंस की बात याद करके देखना, उसमें भी यही बात थी। नॉर्मल मोड ऑफ वाइब्रेशंस किसको कहते हैं? वो वाइब्रेशंस जिसमें कि किसी भी एक मास का एम्पलीट्यूड वन हो जाए तो बाकियों का कितना होगा वो पता कर लो, दैट इज नॉर्मल मोड। तो नॉर्मलाइज करना, नॉर्मलाइज्ड डिफ्लेक्शन निकालना, या किसी भी चीज की नॉर्मल वैल्यू निकालना, मतलब ही यही होता है कि आपकी सेट ऑफ वैल्यूज में से किसी एक को वन कर दो और फिर बाकियों को उस हिसाब से चेंज कर दो, दैट विल बी नॉर्मलाइज्ड डिफ्लेक्शन। नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज टू फाइंड द नॉर्मलाइज्ड एक्चुअल डिफ्लेक्शन, वी आर गोइंग टू राइट ईच वैल्यू बाय डिवाइडिंग इट बाय x1 डबल डैश, सॉरी x1 डैश। तो आप क्या कर रहे हो, अगर मैं x1 डैश की वैल्यू को वन मान लूं तो उसके अनुपात में या उसके रेशियो में ये बाकी के दोनों डिफ्लेक्शन कितने हो जाएंगे, ये पता करने के लिए आपको सिर्फ ये मैथमेटिक्स लगानी है। दिस इज कॉल्ड एज द नॉर्मलाइजेशन, ठीक है। तो नॉर्मलाइज्ड डिफ्लेक्शन की वैल्यू कितनी आ रही है आपकी? पहला वाला तो वन ही आ जाएगा, x1 डैश अपॉन x1 डैश। दूसरा वाला बताओ कितना आएगा? 16/7 जरा फ्रैक्शन में निकाल के बताना। है तो अप्रोक्सीमेट करूंगा तो 2.29 ले लूं क्या? यस सर। ठीक है, x3 डैश अपॉन x1 डैश नॉर्मलाइज्ड कितना आएगा? 19/7, ठीक है, कितना आ रहा है कैलकुलेटर से बता दो? 2.71, ठीक है। अब क्या करने का है, अब आप ये देखो भाई, मैंने एक्चुअल डिफ्लेक्शन, सॉरी अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन कितना लिया था? 1, 1, 1। अब मेरे को कोई एक जना सोच करके बताना, मेरी बात ध्यान से सुनना फिर सोच के बताना, ठीक है। क्या मेरा अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन नॉर्मलाइज्ड अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन भी है क्या? क्या मेरा अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन नॉर्मलाइज्ड अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन भी है क्या? यस सर। बिल्कुल है। क्या देखना है, नॉर्मलाइज्ड है कि नहीं है, ये चेक करने का सिर्फ एक ही क्राइटेरिया है। यू चेक whether at least one of the amplitudes is equal to unity or one. तो यहां तो तीनों ही आपने वन लिए थे, तो ये आपने assume भी किया था, लेकिन assume करने के साथ में ये assumed normalized भी था। So this was assumed deflection as well as the normalized assumed deflection, and both of these can be compared now. तो आपका assumed deflection या normalized assumed deflection क्या था? 1, 1, 1 था। तो ये जो वेक्टर है इसको मैं नाम दूंगा नॉर्मलाइज्ड एक्चुअल डिफ्लेक्शन, जो कि इनर्शिया फोर्सेस के कारण कैलकुलेट की गई थी, और ये जो वेक्टर है इसको मैं नाम दूंगा नॉर्मलाइज्ड अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन,
क्योंकि दोनों नॉर्मलाइज्ड है तो कंपेयर हो सकती हैं, कंपेयर करो इनको, ये दोनों सेम आ गई, ये दोनों सेम नहीं है, ये दोनों सेम नहीं है, तो आपका फर्स्ट आइटरेशन खत्म हो गया। फर्स्ट आइटरेशन के एंड में आपने अपनी एक्चुअल डिफ्लेक्शंस को नॉर्मलाइज किया, विच इज ऑलवेज डन बाय डिवाइडिंग ऑल द डिफ्लेक्शन वैल्यूज बाय द फर्स्ट डिफ्लेक्शन वैल्यू, ठीक है, और नॉर्मलाइज्ड डिफ्लेक्शन को अज्यूम्ड नॉर्मलाइज्ड डिफ्लेक्शन से कंपेयर किया, वो बराबर नहीं आई। अब आप वापस से आइटरेशन नंबर वन जैसा स्टार्ट किया था, अब यहां से फिर स्टार्ट करेंगे। देखो अभी मैं ये पूरी चीजें आपको वर्बली एक्सप्लेन कर रहा हूँ, लिख रहा हूँ, समझा रहा हूँ, तो अपन को क्लास में एक घंटा लग रहा है, ठीक है, बट आप तीन प्रॉब्लम्स प्रैक्टिस करेंगे और उसके बाद अपने हाथ से सिर्फ यू विल यूज योर ब्रेन, नोबडी इज स्पीकिंग, योर टीचर इज नॉट डिस्टर्बिंग यू, सीधे सीधे आप अपना काम करोगे तो यू विल सी कि एक आइटरेशन करने में आपको मुश्किल से 4 मिनट लगेंगे, बिकॉज नाउ यू नो एंड रिमेम्बर वॉट हैज टू बी डन, क्विकली यू विल बी एबल टू कैलकुलेट, ठीक है। तो अब नेक्स्ट आइटरेशन में क्या करूंगा, आई विल गो टू सेकेंड आइटरेशन, क्योंकि फर्स्ट आइटरेशन में मेरे को बहुत डिफरेंस दिख रहा है, ये तो सेम है ही नहीं ये वेक्टर, नाउ आई विल गो टू सेकेंड आइटरेशन। सेकेंड आइटरेशन में अब जो मैं अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन लूंगा वो कौन सा लूंगा, सिर्फ ये समझना है, पिछले आइटरेशन का जो नॉर्मलाइज्ड एक्चुअल डिफ्लेक्शन था, नाउ यू ब्रिंग इट एंड मेक इट 1, 2.29, 2.71, यू मेक इट एज 2.71। समझ में आ गया क्या करना है, पिछले आइटरेशन की जो नॉर्मलाइज्ड एक्चुअल डिफ्लेक्शन थी उसको पकड़ लो और अब उसको अज्यूम कर लो, अब आप ये मान रहे हो कि मेरे मासेस के डिफ्लेक्शन ये हैं साहब, सीधे आपको इंपोर्ट करना है पिछले आइटरेशन से, ये समझ में आया कि नहीं आया। सेकेंड आइटरेशन का जो स्टार्टिंग स्टेप है दैट इज द एंडिंग स्टेप ऑफ द प्रीवियस आइटरेशन। यस सर। अब वापस से वही सेम कहानी रिपीट होगी, इनर्शिया फोर्सेस F1 कितनी बनेगी देख करके बताओ, अब आप लुक एट दिस एंड टेल मी व्हाट इज F1। 4m ओमेगा स्क्वायर है, तो ये तो आ जाएगा वापस से 4m ओमेगा स्क्वायर। व्हाट इज F2? आपको मास मल्टीप्लाइड बाय डिफ्लेक्शन मल्टीप्लाइड बाय ओमेगा स्क्वायर करना होता है इनर्शिया फोर्स निकालने के लिए। 4.58 m ओमेगा स्क्वायर। यस, 2m तो मास हो गया, डिफ्लेक्शन कितना हो गया, अब डिफ्लेक्शन आपका 2.29 है सेकेंड वाले के लिए, तो 2.29 मल्टीप्लाइड बाय 2m मल्टीप्लाइड बाय ओमेगा स्क्वायर, ये है आपका नया इनर्शिया फोर्स, ठीक है। तो 2m मल्टीप्लाइड बाय 2.29 कितना बताया, 4.58। F3 बता दो अब इसी तरीके से, 2.71 मल्टीप्लाइड बाय m ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, ये तो सीधे सीधे वही आ जाएगा। सही है कि नहीं? यस सर। अब वापस से सेम चीज, कैलकुलेट द एक्चुअल डिफ्लेक्शंस। एक्चुअल डिफ्लेक्शंस में अब वापस से वही सेम कहानी आ जाएगी, X1 डैश। अब ये देखो आपने इधर क्या किया था, इधर लिया था X1 को 1 लिया था, X2 को ये लिया था और X3 को ये लिया था, दिस वॉज द अज्यूम्ड सिनेरियो। अब एक्चुअल डिफ्लेक्शंस को डैश से रिप्रेजेंट करते हैं, X1 डैश इज इक्वल टू कितना आ जाएगा वापस से, अब आपका F1 ये है, F2 ये है और F3 ये है,
a11 और ये जो इंडिसेस है ये चेंज नहीं होगी, ये बस एक बार कैलकुलेट हो गई, ये तो वही रहेगी, ठीक है। तो a11 अभी भी 1/3 के है, a12 अभी भी 1/3 के है, a33 अभी भी 7/3 के है। द ओनली थिंग दैट हैज चेंज्ड इज f1 f2 f3। तो वापस से अब ये वेक्टर बनाएंगे आप, f1 a11 प्लस f2 a12 प्लस सो ऑन, x2 डैश बनाएंगे, x3 डैश बनाएंगे, ठीक है। इनको कैलकुलेट करेंगे कितना आया, फिर नॉर्मलाइज करेंगे, नॉर्मलाइज्ड वेक्टर में ये तो वन आएगा ही आएगा, ये कितना आएगा पता करते हैं, ये कितना आएगा पता करते हैं। अब ये आपका सॉल्व एग्जांपल है, तो मैं इधर से डायरेक्टली देखो, ट्रायल वन यहां पर कंप्लीट हो गया, ये आई थी आपकी वैल्यू, सेकंड ट्रायल के एंड में नॉर्मलाइज करने के बाद आपकी वैल्यू आ रही है 1, 2.94, 3.76, ठीक है। और सेकेंड आइट्रेशन का जो एंडिंग था वो कितना था, उससे कंपेयर करेंगे अपन, 1, 2.29, 2.71। क्या आप सेटिस्फाइड हो इस आंसर से? ये तो मैच करेगा ही करेगा, हर बार करेगा, ये अभी भी कम से कम फर्स्ट डेसिमल प्लेस तक मैचिंग आ जाए तब तक आपको आइट्रेशन चलाने हैं। ये मेरी तरफ से दिया हुआ नियम है आपको, ठीक है, एटलीस्ट मैच द फर्स्ट डेसिमल प्लेस। तो 2 पॉइंट और 2 पॉइंट तक तो आ ही गया है सेकंड वाला, लेकिन फर्स्ट डेसिमल प्लेस में अभी भी फर्क है, 2.94, 2.29, तो ये अभी मैं बराबर नहीं मानूंगा, ये तो इसमें तो अभी जमीन आसमान का फर्क है, 3 है ये 2 है, सो दीज आर एब्सोल्युटली नॉट एक्सेप्टेबल। तो अब मैं क्या करूंगा, आई विल से दैट सेकंड आइटरेशन कर लिया, थोड़ा सा फर्क कम हुआ है, लेकिन अभी भी मैं सेटिस्फाइड नहीं हूं। सो व्हाट आई विल डू इज आई विल कंटिन्यू टू द थर्ड आइटरेशन, और थर्ड आइटरेशन में मेरा अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन क्या हो जाएगा, अब ये चीज मेरी अज्यूम्ड डिफ्लेक्शन हो जाएगी। सो नाउ फॉर द थर्ड आइटरेशन x1 विल बी 1, x2 विल बी 2.94 एंड x3 विल बी 3.76, ठीक है। फिर उसके बाद इसको वही सेम प्रोसीजर से कंप्लीट किया, नया f1 f2 f3 निकाला, नया x1 डैश x2 डैश x3 डैश निकाला, नॉर्मलाइज किया, तो अब जो नॉर्मलाइज्ड वेक्टर आया देखें आगे कितना आता है, आफ्टर द एंड ऑफ थर्ड ट्रायल आई गेट दिस वैल्यू, ठीक है, 1, 3.12, 3.95। कंपेयर करूंगा, नॉर्मलाइज गई है, ठीक है, अभी भी आई एम नॉट सेटिस्फाइड, आई विल गो टू फोर्थ आइटरेशन। फोर्थ आइटरेशन में वापस, अब जो मेरा थर्ड आइटरेशन के एंड पे मेरा नॉर्मलाइज्ड आया था उसको लूंगा 1, 3.12, 3.95। वापस से f1 f2 कैलकुलेट होंगे, वापस से x1 डैश x2 डैश x3 डैश कैलकुलेट होंगे, नॉर्मलाइज होगा, फिर कंपैरिजन होगा, अब की बार मेरी वैल्यूज आई है 3.16, 3.99, तो ये आ रहा है 1, 3.16, 3.99। अब बताओ सही है क्या, आर यू सेटिस्फाइड नाउ? हाँ सर, क्योंकि मेरा फर्स्ट मेन नंबर 3 जो है वो तो मैच कर ही रहा है, और डेसिमल के बाद का जो नंबर है वो भी मैच कर रहा है, तो इतना आइट्रेशन काफी।
अब इसमें ओमेगा कैसे निकली अपनी, ये भी बता देते हैं आपको। ओमेगा निकालने के लिए अब आप क्या करोगे, यू जस्ट हैव टू फाइनली से कि मेरी लास्ट आइट्रेशन में नॉर्मलाइज करने से पहले मेरा एक्स वन डैश कितना था, इतना था, इसको इक्वल टू वन कर दो। ठीक है, आप ये कहोगे कि भाई मेरी नॉर्मलाइज्ड एक्चुअल और नॉर्मलाइज्ड अज्यूम्ड तो सेम आ गया है, तो इसका मतलब अज्यूम्ड और एक्चुअल भी सेम होने चाहिए। और अज्यूम्ड कितना था पिछले आइट्रेशन से, आप किसी को अज्यूम करके आए थे। समझ में आया तर्क क्या है? ये जो चीज है ये नॉर्मलाइज्ड नहीं है, ये क्या है, एक्चुअल है। और ये जो चीज है ये क्या है, नॉर्मलाइज्ड एक्चुअल है। लेकिन आप कह रहे हो कि मेरा अज्यूम्ड नॉर्मलाइज्ड और एक्चुअल नॉर्मलाइज्ड सेम आ गए, तो इसका मतलब है कि मेरा एक्चुअल वैल्यू और अज्यूम्ड वैल्यू बिना नॉर्मलाइजेशन के सेम होने चाहिए। तो इसके चलते आप या तो इसको वन कर दो या इसको 3.12 कर दो या फिर इसको 3.95 कर दो, विच एवर यू चूज। ठीक है, सबसे बेस्ट होता है, अधिकतर टेक्स्ट बुक्स में यही कंपेयर करते हैं कि भाई आपकी अगर वैल्यूज मैच हो गई तो आप फाइनल स्टेप में ओमेगा निकालने के लिए अपने एक्स वन डैश को इक्वल टू वन कर दो इन द फाइनल आइट्रेशन टेबल। तो अब इसको आप जब इक्वल टू वन किया तो आपकी ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू निकल के आ जाएगी। बाकी चीजों को राइट हैंड साइड पे ले जाओ, इवेंचुअली योर आंसर इज सिंपली। ठीक है, इसको वन रखा अपन ने तो ओमेगा की वैल्यू इतने रेडियन पर सेकेंड आ गई। ठीक है, क्लियर हो गया कि नहीं हो गया आपको, टोडोलास मेथड कैसे करते हैं? डिड यू अंडरस्टैंड दिस और नॉट? यस सर। ठीक है, वी विल स्टॉप हियर, प्लीज स्टे विद मी टिल आई टेक योर अटेंडेंस।